हेलो फ्रेंड। मैंने आज एक वीडियो बनाया है। मैं मेरा कंप्यूटर का एक वीडियो बनाया है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो यह है मेरा पीसी। ये मैंने जेब्रोनिक्स का ये यूपीएस लिया हुआ है और ये मैंने खुद ने असेंबल किया हुआ पीसी है। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा क्या क्या मैंने इसमें पास क्या क्या प्रोसेसर क्या क्या RAM यूज़ किया है, ये सब दिखाएंगे। और यह कैबिनेट भी मैं फ्रंटेक का लिया हुआ है, फ्रंटेक कंपनी का। तो इसको ऑन करके दिखाते हैं पहले इसमें क्या क्या फीचर है। तो मैं इसको इधर से उल्टा करके रखा हुआ है। तो मैं पीसी को ऑन कर दिया। तो मेरा थोड़ा सा बायस का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, लेकिन मैं इसको बाद में सॉल्व करूँगा। मैं इसको आप लोगों को ऑन करके दिखाऊंगा। तो ऐसे इसमें बायस आ रहा है, मैं इसको फिक्स बाद में करूँगा। पहले मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसमें। तो मैं इसे बूट मेनू में जाके इसे विंडोज़ को ओपन करूँगा। मैं इसमें विंडोज़ 10 इस्तेमाल किया हुआ है, विंडोज़ 10 प्रो वाला। और ये मॉनिटर भी आसूस का ही है। इस मॉनिटर का MRP 8000 के करीब ऐसा मॉनिटर है। ये 21 इंच का मॉनिटर है ये। तो इस डिवाइस को ऑन होने में इतना टाइम लगता है, करीब 30-40 सेकेंड। तो ये देखो ऑन हो गया। और मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसका तो मैं इसका सिस्टम को दिखाते हैं। ये देखो फ्रेंड्स, ये इसका प्रोसेसर है AMD A6 7480 Radeon R5 वाला ये ऐसा 3.5.0 गीगाहर्ट्ज़ पर ये क्लॉक स्पीड है। RAM मैंने 8 GB का लगाया हुआ है। और इसका जो ये विंडोज़ 10 प्रो है ना, ये विंडोज़ 10 प्रो इसको मैंने ख़रीदा है, मतलब कम से कम 1000 रुपीज़ क्या है इसके लिए। और ये इधर देखो, योर PC इज मॉनिटरेड एंड प्रोटेक्टेड ऐसा कुछ लिखा हुआ है। तो आपको ये इसका जो विंडोज़ है ना, विंडोज़ इसको खरीदना पड़ता है। तो ये है इंफॉर्मेशन मेरा पीसी का। और इसका देखो, ये सब इंफॉर्मेशन है। इसमें बहुत सारा इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। तो आपको मैं इसका जो डेस्कटॉप है इसको खोल के दिखाऊंगा मैंने क्या कैसे लगा है इसमें। मेरा ये ओके कंडीशन में है, लेकिन आप लोग खोल के दिखाऊंगा ऐसे ही। तो पहले इसका हम ऑफ कर शट डाउन कर देते हैं। तो ये शट डाउन हो रहा है। तो ये देखो मेरा पीसी मैंने बाहर खोल लिया है। तो मैं इसको स्क्रू खोलूँगा। ये देखो, ये फ्रंटेक यही वाला मैंने कैबिनेट लिया हुआ है। इसका अंदर
इस तरह स्क्रू में खोलना पड़ेगा ये स्क्रू। तो मैं स्क्रू खोलते हैं। तो मैंने स्क्रू खोल लिया, तो इसको निकालेंगे। इसको इसे निकालना पड़ेगा। इसको मैंने निकाल दिया। तो अब देखो इसके अंदर क्या क्या मैंने लगाया। तो अंदर देखो बहुत सारा धूल जम गया है। ये मकड़ी का जाल भी लग गया है। ये सब मैं साफ करूँगा। अब इसको मैंने इसलिए भी खोला है क्योंकि इसका अंदर का जो मकड़ी का जाल है वो सब साफ करूँगा। और आप लोगों को दिखाऊंगा कि इसमें कौन सा मैंने कंपोनेंट इसका किया है। तो देखो फ्रेंड, मैं पहले ये दिखाता हूँ। ये मैंने जो RAM लगाया है ना, ये ड्यूल चैनल वाला मदरबोर्ड है। ये आसूस का लगाया है मैंने। ये आसूस का मदरबोर्ड मैंने लगाया है। ये देखो आसूस A68HMK ये वाला मदरबोर्ड। ये गेमिंग मदरबोर्ड है, तो इसमें गेम खेल सकता है। मैंने खेला भी था वो पबजी लाइट वाला खेला था। और इसमें मैंने 2 ऐसे ड्यूल चैनल वाला RAM लगा है। एक में 4GB और इसमें 4GB। ये 2 मिला के 8GB है। तो ये LPDDR3 वाला RAM है। ये LPDDR3 वाला ही सपोर्ट करता है। और इसमें मैंने वो वाला AMD का प्रोसेसर लगाया हुआ है। और मैंने इसमें एक ग्राफिक्स कार्ड लगाया है। ये NVIDIA कंपनी वाला जो है ना, MSI 710 वाला, NVIDIA 710। और एक लगाया है किंगस्टोन का ये SSD लगाया है मैंने एक। ये 120GB वाला SSD लगाया है। इसमें सटा से इसे होकर ये ऐसे मदरबोर्ड में कनेक्शन हो गया। ये SSD वाला मैंने लगाया है 120GB वाला। और इसमें एक है ये हार्ड ड्राइव जो HDD वाला है। ये SSD वाला और ये HDD वाला। ये HDD वाला मैंने करीब 250GB 150GB वाला लगाया है मैंने इसमें। इसका मार्केट में वैल्यू है इसे 1500-1600 ऐसा पड़ता है MRP इसका। और ये SSD का भी 120 वाला वेरिएंट करीब 2000 ऐसा इसे में मिलता है। और इस मदरबोर्ड का MRP करीब 3000 और ये प्रोसेसर का भी 3500 ऐसा होता है MRP। और ये ग्राफिक्स कार्ड जो है ना, इसका भी मतलब 2500 ऐसा इसका MRP है। और ये जो मैंने लगाया है ना, ये SMPS ज़्यादा नहीं, ये 500-600 ऐसा रुपये में मिलता है। लेकिन अभी के टाइम में इसका 800-900 ऐसा होगा करीब इसका MRP। और ऐसे ये फैन, ये सभी को मिला के मैंने मतलब करीब 20,000 गया है।
20,000 का है इस पीसी को असेंबल करने के लिए। तो ये सब लगाया है मैंने फ्रेंड। तो यही है इस वीडियो का दिखाने वाला मेरा मकसद। तो प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को सपोर्ट करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। तो पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।